किसान भाइयों, मैं आपका विक्रांत, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आप सभी किसान भाइयों को आज मैं एक अनोखी चीज़ दिखाता हूं। इसमें जो है हमारे कुछ किसान भाई इस काम को करते भी हैं और कुछ नहीं करते हैं, जो कि गर्मियों में बहुत ज़रूरी हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना टेम्परेचर है और ऐसे टेम्परेचर में हमें किस प्रकार अपने फार्म को मेंटेन करना है। आप देख सकते हैं फार्म के ऊपर की तरफ हमने जो है स्प्रिंकलर सिस्टम लगाया हुआ है और इस स्प्रिंकलर सिस्टम से हम जो है अपने खेतों को फार्म में इसकी जो है ठंड इसके कर देते हैं, इसको भिगोते हैं हम छत को, और ये स्प्रिंकलर सिस्टम जो है इसको बिल्कुल कूल कर देता है आपके फार्म को। तो गर्मियों के मौसम में आप अपने फार्म में, मेरा अनुरोध है मेरे सभी किसान भाइयों से कि वो स्प्रिंकलर सिस्टम ज़रूर लगाएं। आइए मैं दिखाता हूँ कि स्प्रिंकलर सिस्टम लगाने के साथ साथ में आपको जो ये जूट का जो पर्दा होता है ये आपको डालना है, जिससे कि जो पानी ऊपर से जब आएगा छत का तो वो इसको भी गीला कर देगा। जैसे देखिए अभी ये स्प्रिंकलर सिस्टम चला है और ये धीरे धीरे जो है वो गीला ये होने लगा है और ये सारा गीला हो जाएगा, जिसकी वजह से जो है फार्म में जो हवा जाएगी वो बिल्कुल ऐसे जाएगी जैसे कूलर, जैसे कूलिंग पैड्स होते हैं तो कूलिंग पैड से हवा अंदर जाएगी। तो ऐसे में जो है हमारे किसान भाई इसका जूट की जो बोरी है इसका इस्तेमाल ज़रूर करें और स्प्रिंकलर सिस्टम लगाएं। और हर किसान भाई अपने फार्म के चारों तरफ लगभग 2 मीटर छोड़कर आपको फार्म के चारों तरफ आपके जो है पेड़ लगाने हैं। ऐसा पेड़ लगाने से क्या होगा कि छाया आएगी। और ध्यान रखिए किसान भाइयों, देखिए किस प्रकार ये गीला हो रहा है और मैं दिखा सकता हूँ आपको कि किस प्रकार मेरे फार्म में जो मेरी चीज़ें हैं वो एकदम कूल्ड, एकदम ठंडा मेरा फार्म है। फार्म के चारों तरफ ये जूट लगाया हुआ है और इस प्रकार जो है हम अपने फार्म को ठंडा कर सकते हैं। सभी किसान भाई इस स्प्रिंकलर सिस्टम को ज़रूर लगाएं और अपने फार्म को ठंडा रखें। इसमें ज़्यादा कॉस्टिंग नहीं आती है। एक स्प्रिंकलर सिस्टम लगभग 15, 20 या 30 रुपये का आपको आसानी से मार्केट से मिल जाएगा। नॉर्मल स्प्रिंकलर सिस्टम होता है जो कि हम अपने गार्डन में लगाते हैं और उसको जो है क्या करना है, अपने फार्म में एक बीचों बीच जो मिडिल पार्ट है आपके फार्म का उसमें आपको एक पाइपलाइन डालनी है। उस पाइपलाइन में जगह जगह जितनी भी दूरी पे आपको स्प्रिंकलर सिस्टम चाहिए वहाँ पे निप्पल लगा के आप उसको स्प्रिंकलर लगा दीजिए और उसके बाद में आप अपने मोटर से कनेक्ट कर दीजिए। तो बहुत सिंपल है अपने फार्म को ठंडा रखना। तो मेरा सभी किसान भाइयों को मेरा यूट्यूब देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद, नमस्कार।